बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मेरा नाम है वकार अहमद और आप देख रहे हैं पाक बाइक रिपेयरिंग यूट्यूब चैनल। तो दोस्तों इस वक्त हमारे पास है प्राइडर बाइक। इसका कलर काफ़ी जगह से डैमेज हो चुका है, जैसा कि ये आप देख सकते हैं। इसका सिंगल स्टैंड, डबल स्टैंड, इसका चैन कवर हो गया। चैन कवर का काफ़ी सारा हिस्सा इसका जहाँ से कलर उतर चुका है, और मैग्नेट कवर हो गया। तो दोस्तों इसका जहाँ से कलर ख़राब है, हमने बिल्कुल ओरिजिनल की तरह दोबारा इसको कलर करना है। बिल्कुल पता भी नहीं चलेगा और जेन्युइन ही लगेगा इंशाल्लाह। तो दोस्तों जो पार्ट्स इजीली खुल सकते हैं उनको आपने सबसे पहले खोल लेना है। 320 नंबर का एमरी पेपर लगाना है, वाटरप्रूफ वाला। और जो जगह से ज़्यादा कलर डैमेज है उस जगह को आपने ज़्यादा रगड़ना है। और उसके बाद दोस्तों मैग्नेट कवर, हैंडल प्लेट, ये आप देख सकते हैं, इसको भी वैसे ही रगड़ना है वाटरप्रूफ एमरी पेपर के साथ। और जो जगह हमने कलर नहीं करनी उन जगहों को हमने कवर कर लेना है किसी भी चीज़ के साथ, भले ही वो अखबार हो, शापर हो, किसी भी चीज़ के साथ। जैसे कि ये ऑयल गेज देख सकते हैं, ये इसके जो बोल्ट्स हैं ये आप देख सकते हैं, इनको हमने टेप के साथ कवर कर लिया है। और दोस्तों आप किसी भी अच्छी कंपनी का पेंट इस्तेमाल करें और उसके अंदर पेट्रोल मिक्स नहीं करना, थिनर का इस्तेमाल करें, वो ज़्यादा बेहतर है, जल्दी खुश्क हो जाता है।
और दोस्तों जहाँ से इसका क्रोम डैमेज है उस जगह पे आपने ये पाउडर लगाना है। ये आप देख सकते हैं, ये पाउडर आपको बहुत सस्ता मिल जाता है। ये 30-40 रुपए की डिब्बी है, किसी भी शॉप से आपको मिल जाएगी और बहुत कमाल की चीज़ है। इसका क्रोम थोड़ा बहुत डैमेज हो तो ये आप लगाएं, इंशाल्लाह बिल्कुल ओके हो जाएगा। ये आप देख लें, आपके सामने है। पाउडर लगाने के बाद दोस्तों इसको 5-10 मिनट के लिए आप रख दें तो ज़्यादा बेहतर है। फिर आपने इसको खुश्क कपड़े से साफ़ करना है, फिर आप इसका कमाल देखिएगा। और ये हैंडल आप देख सकते हैं, इसका भी क्रोम थोड़ी थोड़ी सी जगह से डैमेज है। ये आप देख लें, इसको भी हमने पॉलिश के साथ साफ़ करना है इस पाउडर के साथ, और ये भी बिल्कुल न्यू जैसा हो जाएगा। तो दोस्तों थोड़ी सी मेहनत और रिज़ल्ट आपके सामने, ये आप देख सकते हैं। थोड़ी सी मेहनत की है और माशाल्लाह बहुत ज़बरदस्त लग रही है ये बाइक। और ये दोस्तों आप देख सकते हैं इसका ये साइड कवर, ये आपके सामने है। बहुत ज़बरदस्त, बिल्कुल ओरिजिनल की तरह लग रहा है। और ये कलर ख़राब भी नहीं होगा इसका, ये आप याद रखें, ये ख़राब होने वाला नहीं है। और उसके बाद दोस्तों आपको वीडियो कैसी लगी? अगर जो किसी चीज़ की समझ ना लगी हो तो कमेंट्स बॉक्स में आप पूछ सकते हैं। वीडियो अच्छी लगे तो प्लीज़ लाइक करें, शेयर करें, कमेंट्स करें। तो दोस्तों चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।